दोस्तों नमस्कार। स्वागत करता हूं मैं अपने चैनल पे असम फ्लूट्स पे। दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर भाई ने ए बेस के लिए मेजरमेंट पूछा था, तो मैंने आज एक कस्टमर के लिए बनाया है। ए बेस और बी बेस भी बनाया है। तो उसने ए बेस के लिए मेजरमेंट पूछा था, तो मैं आज दोनों का मेजरमेंट लूँगा। तो पहले ए बेस का देख लेते हैं। और मैं आपको बता दूं कि आपको पता ही होगा कि मेरे चैनल पे, मेरे फ्लूट्स पे अभी 50% तक सेल चल रहा है। मतलब बेस फ्लूट्स, कोई भी बेस फ्लूट्स पे 50% तक आपको डिस्काउंट मिलेगा। और कोई भी मिडिल फ्लूट्स पे आपको 40% तक डिस्काउंट मिलेगा अप टू टिल December 31st 2024। क्योंकि ये एंड ऑफ द सेल है। मतलब मेरा ये जो बैम्बू अभी ख़त्म होने को आया है, तो मैं अभी सब क्लियर कर दूंगा, मतलब बैम्बू। और जनवरी में नया स्टॉक आएगा, तो नया स्टॉक आएगा तो उसका प्राइस भी बढ़ जाएगा। तो ये मेरे पास अभी थोड़ा सा बैम्बू बचा है, तो इसीलिए मैं ये सेल लेकर आया हूँ। तो पहले इसका देख लेते हैं ए बेस का। हाँ, तो ए बेस का टोटल लेंथ है 58.5 सेंटीमीटर। एकदम टोटल लेंथ ये देखिए 58.5 सेंटीमीटर। फिर ब्लोइंग होल आएगा 8.6 सेंटीमीटर। फिर फर्स्ट फिंगरिंग होल आएगा 28.9। ये देखिए 28.9 आएगा। फिर सेकंड फिंगरिंग होल आएगा 32.5 सेकंड फिंगरिंग होल। फिर थर्ड फिंगरिंग होल 36 थर्ड फिंगरिंग होल 36 सेंटीमीटर। फोर्थ फिंगरिंग होल 40.6 सेंटीमीटर। फिफ्थ फिंगरिंग होल फोर्थ फिंगरिंग होल। अभी फिफ्थ फिंगरिंग होल आएगा 42.7। ये देख लीजिए 42.7 सेंटीमीटर। फिर सिक्स्थ होल आएगा 47.7। आपको ये मोबाइल में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस पे मिरर इमेज आ सकता है। तो आप लोग मतलब वीडियो को फ्लिप करके मतलब कोई किसी भी एडिटिंग ऐप में फ्लिप करके, या आपको पता ही चल जाएगा, ये ऐसे भी आपको पता ही चल जाएगा। ये सिक्स फिंगरिंग होल है 47.7। और ये जो तीव्र मध्यम का होल है, मतलब इसको ट्यूनिंग होल भी बोलते हैं, तो 53.4 सेंटीमीटर। और इसका टोटल लेंथ है 58.5। हालांकि हम लोग ऐसे जब बनाते हैं, ऐसे पूरा मेजरमेंट नहीं लेते, इससे टोटल मेजरमेंट नहीं लेते। हम लोग मेजरमेंट लेते हैं यहाँ से, ब्लोइंग होल से। जिस किसी भाई को भी मतलब फ्लूट बनाना आता होगा या वो टेक्निक जानता होगा, तो वो पहले ब्लोइंग होल बनाएगा। फिर ब्लोइंग होल से धीरे धीरे काट के आएगा। तिब्रमा बजना चाहिए। हाँ, तिब्रमा से फिर ट्यूनिंग होल बनाएगा, फिर ऐसे ये सब होल बनाता है। तो मैं आपको एक बात बता देता चाहता हूँ कि ये मेजरमेंट जो है, मेजरमेंट से फ्लूट नहीं बनती। तो अलग अलग हर किसी का मतलब फ्लूट मेकर का ये मेजरमेंट अलग अलग हो सकता है। मेरा भी अलग हो सकता है। मेरा भी एक अपना फार्मूला है, तो दूसरे का कोई अलग फार्मूला हो सकता है। तो अगर आपने ये थोड़ा सा बड़ा कर दिया, तो ये सारा चौथा हो जाएगा। मतलब ब्लोइंग होल थोड़ा बड़ा कर दिया तो आपका ये चढ़ सकता है। तो आपका अगर ये बांसुरी यहाँ पे
मैंने कता है तो अगर ब्लोइंग होल अपने बड़ा कर दिया तो ये एंड तो ये एंड यहाँ भी आ सकता है। जो इस साइड का एंड है तो यहाँ भी आ सकता है। ये ब्लोइंग होल के ऊपर निर्भर करता है। तो आप लोगों को जिसकी किसी भाई को भी मतलब नॉलेज है ये बांसुरी का मतलब टेक्निक का, तो उसको बनाना आएगा। तो मैं सिर्फ ये मेजरमेंट दे रहा हूँ। एक मेरे सब्सक्राइबर भाई ने पूछा था, तो अभी मेजरमेंट से अगर आपको कुछ फ़ायदा हो तो आप बना के देख लीजिए। पहले आप पीवीसी पाइप में बना के देख लीजिए, क्योंकि हर जगह तो बांस ये बैम्बू अवेलेबल नहीं होता। ये डोलू बैम्बू है, मतलब हर किसी स्टेट में, हर किसी आसाम में भी हर किसी जगह पे ये अवेलेबल नहीं होता। हम मंगा के लाते हैं, सिलचर से लाते हैं, ये वो भूटान से, बहुत बहुत जगह से आता है, मतलब हम भी मंगा के लाते हैं। तो अभी बी बी बेस, ये है बी बेस, देख लीजिए असम फ्लूट बी बेस। अभी इसका मैं पूरा मेजरमेंट देता हूँ। इसका टोटल लेंथ है 52.8, 52.8। फिर आपका ब्लोइंग होल आता है 7.6, 7.6 सेंटीमीटर, देख लीजिए 7.6 सेंटीमीटर। फिर फर्स्ट फिंगरिंग होल आता है 25.9 सेंटीमीटर, 25.9 सेंटीमीटर। सेकंड फिंगरिंग होल आता है 29.3 सेंटीमीटर, 29.3 सेंटीमीटर। थर्ड फिंगरिंग होल आता है 32.3 सेंटीमीटर, 32.3 सेंटीमीटर। फोर्थ फिंगरिंग होल आता है 36.6 सेंटीमीटर, 36.6 सेंटीमीटर। फिफ्थ फिंगरिंग होल आता है 38.6 सेंटीमीटर, 38.6 सेंटीमीटर। सिक्स फिंगरिंग होल आता है 42.9 सेंटीमीटर, देख लीजिए 42.9 सेंटीमीटर। और ये जो ट्यूनिंग होल है वो है 48 सेंटीमीटर। इसका टोटल लेंथ है 52.8 सेंटीमीटर। तो दोस्तों अभी मैं आपको कुछ ट्यूनिंग भी बजा के दिखाता हूँ। मैं अभी ए बेस बजाऊंगा, मतलब ए में तानपुरा चलाऊंगा। ये ए में तानपुरा मैंने सेट कर लिया है। बी बेस का भी साउंड सुन लीजिए। यह है बी बेस।
और एक बात, ये आपको जो मोर पंख दिख रहा है, तो आपको ये हर एक बांसुरी पे एक-एक मोर पंख मिलेगा। तो आप लोग अगर बांसुरी ऑर्डर ऑर्डर करते हैं, तो आपको अगर एक बांसुरी ऑर्डर करते हैं, तो आपको एक मोर पंख मिलेगा। तो अगर आप 2 बांसुरी ऑर्डर करते हैं, तो आपको 2 मोर पंख मिलेगा। तो बहुत सुंदर है ये देखने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और हाँ, अगर आप मेरे से बांसुरी परचेस करना चाहते हैं, तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर और व्हाट्सएप नंबर एक ही है, 8638647053। यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और एक मैंने जीबेस भी बनाया है, ये भी जाएगा, ये भी जाएगा। उसका नाम क्या था, ज्ञान बहादुर शायद था। मुझे देखना पड़ेगा। आज मैं ये भी जीबेस भेजने जा रहा हूँ उस ज्ञान बहादुर जी के लिए। तो मैं इसको भी थोड़ा बजा के दिखाता हूँ। सॉरी, ये है जी शार्प बेस, जी शार्प बेस। Thank you.